साथ लोकतंत्र संस्था पार्टी की महिला अध्यक्ष जुड़ चुकी हैं और ये शकुंतला प्रजापति जी हैं, इनसे जानना चाहते हैं। जी मैम, क्या समीकरण देखने को मिल रहा है आज हम एकदम 101% जीत गए हैं, क्योंकि आज पूरा जींद जो भी हमारे एससीबीसी समाज के और 35 समाज के भाई हमारे साथ आज यहाँ शहरी धर्मशाला के आगे पूरे जुलूस के रूप में तैयार खड़े हैं निकलने के लिए, और हम 101% हमारी जीत दर्ज यहाँ पर करवा कर एक पूरे हरियाणा में हमारा परचम लहराएंगे। महिला राष्ट्रीय अध्यक्ष गीतांजलि जी भी जुड़ चुके हैं, ये बताएंगे आज क्या समीकरण देखने को मिल रहा है। मैम बताइए, क्या समीकरण आज देखने को मिल रहा है? आप जींद के अंदर हैं। जिनके अंदर में हमारी जीत है